अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करना, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करना और पास में दिए गए घंटी वाले बटन को भी दबा देना, ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।